अच्छा, लास्ट ईयर एक मैं अच्छे से पढ़ नहीं पाई थी, इसलिए एग्जाम में अच्छे मार्क्स नहीं आ पाए। लेकिन इस बार ना ऐसा पढ़ूंगी ना कि सबके होश उड़ जाएंगे। इस बार ना मैं सब कर लूंगी। 3 महीने बाद, बस 3 ही महीने बीते, अभी 9 महीने बाकी हैं। उसमें मैं इतने अच्छे से पढ़ाई करूंगी ना, जो टाइम टेबल बनाया है उसके अकॉर्डिंग मैं पढ़ूंगी और सारा सिलेबस कंप्लीट करूंगी। पूरे क्लास में टॉप आऊंगी। 6 महीने बाद, बस 6 महीने बीते, अभी 6 महीने बाकी है। उसमें अगर मैं मन लगाकर पढूं ना तो बहुत अच्छे मार्क्स में स्कोर कर सकती हूँ। क्लास में टॉप तो नहीं हो पाऊंगी, लेकिन अच्छे मार्क्स तो मैं स्कोर ही कर लूंगी। 9 महीने बाद, बस 9 ही महीने बीते हैं। अभी 3 महीने में भी मैं सर के दिए गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और जो नोट्स है उन्हें मैं घोट के पी जाऊंगी और फिर कुछ मार्क्स तो मैं स्कोर कर ही लूंगी एग्जाम से एक दिन। इस बार तो अच्छे से मार्क्स नहीं आ पाए, बट उसके नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट ईयर इतने अच्छे मार्क्स स्कोर करूंगी ना कि सब देखते ही रह जाएंगे और फिर वही कंटिन्यू रहेगा। हम सब ना यही सोचते हैं, सब यही सोचते हैं, ये करूंगा, वो करूंगी, ऐसे कर लेंगे, वैसे कर लेंगे, टाइम टेबल बनाएंगे, उसके अकॉर्डिंग करेंगे। सबसे पहले ना हर एक स्टूडेंट सबसे पहले टाइम टेबल बनाता है, और वो जो टाइम टेबल है ना, मुझे ये तो समझ नहीं आता है कि वो जो टाइम टेबल है उसके अकॉर्डिंग वो एक दिन काम नहीं करता है। एक दिन काम नहीं करता है वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग। मैं क्वेश्चन पूछना चाहूंगी हर स्टूडेंट से, क्या पढ़ाई के अलावा एक स्टूडेंट को करना क्या होता है? हर गार्जियन स्टूडेंट से कहते हैं कि तू कुछ मत कर, बस एक काम दिया जाए तेरे को, पढ़ ले, बस एक काम है पढ़ाई कर, तू और किसी चीज पे ध्यान मत दे, मैं सब हैंडल करूंगा, बस तू पढ़ाई कर ले। और वो एक काम पढ़ाई का स्टूडेंट को है, और उस पढ़ाई के लिए कैसा टाइम टेबल? अब बस पढ़ाई तो करना है, खेलने कूदने का टाइम टेबल है ना समझ में आता है। जैसे सुबह मैं उठ के मेडिटेशन करूंगी, उसके बाद फिर मुझे ये करना है, मुझे योगा करना है, फिर जिस भी गॉड में बिलीव करते हो उसकी पूजा करना है, फिर मुझे शाम को ऐसे आउटडोर एक्टिविटीज करने हैं, गेम्स खेलने हैं, माइंड फ्रेश करना है, ये करना है मुझे। उसका टाइम टेबल मुझे समझ में आता है। पढ़ने का टाइम टेबल बस एक ही तो काम है, पूरे दिन सुबह से शाम तक पढ़ना है। And you know, the child who is honest, he never makes a timetable. You will see, if there is a businessman, he will never make a timetable. If there is a shopkeeper, he won't make a timetable for opening his shop and closing his shop. उसके लिए हम टाइम टेबल नहीं बनाते। हमें पता होता है, स्टूडेंट को पता होता है मुझे पूरे दिन पढ़ना ही है, और वो प्लानिंग होनी चाहिए। वहाँ पे प्लानिंग होनी चाहिए, स्ट्रेटजी होनी चाहिए, ऐसे पढ़ना है, ऐसे करना है, सुबह से लेकर के शाम तक में इतना फिनिश करना है, इतने चैप्टर्स करने, इतने एक्सरसाइज करने, इसकी प्लानिंग जरूर होनी चाहिए हमारे पास कि इसको ऐसे करना है और रात तक ये फिनिश हो जाना चाहिए। और रात को इसको बिना किए मैं सोऊंगी नहीं, मैं नहीं सोऊंगी, मैं सारा काम फिनिश करूंगी। आज का टारगेट है ना, तो ये करके ही सोऊंगी, इसके बिना किए मैं सोऊंगी नहीं अगर कंप्लीट नहीं हुआ है तो। और उतना करने के बाद तब हमें सक्सेस मिलता है। लोग कहते हैं ना कि सक्सेस किस्मत वालों को मिलती है, किस्मत होती है ना तो तब सक्सेस मिलती है। वो जो रतन टाटा है, अंबानी है, उनके पास किस्मत थी तो उन्हें सक्सेस मिल गए। मैं कहती हूँ कि आप एफर्ट्स डालो, अपना सारा प्रयास करो, किस्मत खुद आपसे कहेगी कि यू डिजर्व इट, तुम इसके काबिल हो, तुम इसके हकदार हो, तुम इसके लायक हो, तुमने एफर्ट्स डाले, तुमने सब कुछ किया है, इसलिए अब वो तुम्हें मिल गया। सक्सेस आपके पास खुद चल कर आएगी अगर आप उसमें एफर्ट्स डालते हो तो। टाइम ना बहुत क्रूअल होती है। टाइम अगर आप वेस्ट करोगे ना अभी, तो बाद में जाके टाइम आपको वेस्ट कर देगी। टाइम ना बहुत जरूरी है, इसको यूटिलाइज करो। लोग कहते हैं कि टाइम ना बहुत क्रूअल होती है, किसी के लिए वेट नहीं करती, बट टाइम जितनी क्रूअल होती है ना उतनी ही अच्छी होती है। क्योंकि ना जब आप सुबह में जागोगे, आपको 1440 रुपीज कौन दे देगा फ्री में सुबह जागते? कौन दे देगा? टाइम हमें हर दिन 1440 मिनट्स देता है हर दिन, और वो शाम को जाकर के एंड जाते, फिर वही 24 आवर्स के बाद फिर हमें वो मिलता है। हर दिन हमें 1440 मिनट्स मिलते हैं हर दिन। मान लो आप अगर इसको इस वे में देखो कि आपको हर दिन 1440 रुपीज दिए जा रहा है और कहा जा रहा है कि इसे यूटिलाइज कर लो वरना ये शाम तक गायब हो जाएंगे, तो आप उसका हर एक रुपए उसका वेस्ट होने नहीं देंगे। हर एक रुपए आपको आप उसका यूटिलाइज करोगे। फिर ऐसा टाइम में क्यों नहीं, ऐसा सेम माइंडसेट क्यों नहीं इसमें
दिया जाता है। उसका हर एक सेकंड, हर एक मिनट यूज करो, उसे यूटिलाइज करो, कुछ करके दिखा। माँ बाप पागल नहीं है कि ऐसे ही कहते रहते हैं ये पढ़ लो, ये कर लो। पागल नहीं है वो, उन्होंने हमसे ज्यादा लाइफ देखा है, उन्हें एक्सपीरियंस है, उन्हें पता है कि अगर हम नहीं पढ़ते तो जिंदगी कितनी बुरी हो सकती है हमारे लिए, हमें कितना कुछ फेस करना पड़ सकता है। Our parents, when they are telling us that you have to study all day, they know studying is not that good. There is nothing so interesting in it. They know it. There is nothing so good in it. But even then they tell they have also studied. वो फिर भी हमें कहते हैं कि पढ़ो। उन्होंने अपने खून पसीने की मेहनत से जो कमाई है और उस कमाई को वो हमारे स्कूल पे वेस्ट करते हैं, स्कूल में इन्वेस्ट करते हैं कि मेरा बेटा या बेटी पढ़ेगी और पढ़ेगा, कुछ करेगा, और वही उनका टाइम वेस्ट करते हैं, उनका मनी वेस्ट करते हैं, सब वेस्ट करते हैं। लास्ट में बस इतना कहना चाहूंगी कि इस वीडियो से अगर आपको मोटिवेशन मिला है, अगर आपको ऐसा लगा है कि जो हमारे पेरेंट्स हमारे लिए कर रहे हैं, जितना एफर्ट्स और सेक्रीफाइसेस उन्होंने किए हैं और जो पैसा उन्होंने कमाया वो हमारी पढ़ाई में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो टाइम हमें दे रहे हैं, जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो वेस्ट नहीं है। अगर आपको ये रियलाइज कराना है अपने पेरेंट्स को, उसका हर एक रिफंड देना है, जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया है हमारी पढ़ाई में, हर एक रिफंड देना है, अपने पेरेंट्स को प्राउड फील कराना है। अगर आप सच में चाहते हो कि आपके पेरेंट्स प्राउड फील करें और उनका जो पैसा और मनी लगा है उसमें उसका रिफंड बैक मिले, तो अभी आप जाकर के पढ़ोगे। आप ये शपथ लोगे कि अब से मैं अपना हर एक मिनट यूटिलाइज करूंगी, उसे वेस्ट नहीं करूंगी, उसे यूटिलाइज करके मैं कुछ करूंगी और कुछ करके दिखाऊंगी, कुछ बन के दिखाऊंगी। तो अब जब आपने ये ठान लिया है कि आपको कुछ करके दिखाना है, कुछ बन के दिखाना है, तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको स्टडी और मोटिवेशन से रिलेटेड और वीडियोस मिल सके, वो भी सबसे पहले। एंड थैंक यू फॉर लिसनिंग मी टिल द एंड। एट लास्ट में बस इतना ही कहना चाहूंगी कि हौसले बुलंद कर रास्तों पर चल दे, हौसले बुलंद कर रास्तों पर चल दे, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा। बढ़कर अकेला तू पहल कर, बढ़कर अकेला तू पहल कर, देखकर तुझको काफिला खुद बन जाएगा, देखकर तुझको काफिला खुद बन जाएगा। थैंक यू।